Hello and welcome everyone to our first open mic event. So first of all, I would like to thank and welcome all of you guys to be here with us today. And I'm very honored to be here among you. I think this is a very special occasion where we have folks from all over the cities in India. As we have many talents today, and we are going to acknowledge them very soon. But before that, I would like to introduce you to our mission, and that is Mission Holistic Health. As it's a social volunteer group where since 2017, we are working towards a goal to make people holistically healthy and fit by body, mind and soul. We have organized many events so far throughout this journey. So as you all know that today, we all are gathered here for an open mic event where people are going to showcase their talent on this virtual platform. So I will just share some news with you so that we can have a smooth session. So please, all of you, keep your mic muted until you're done. And when the performer will say thank you after every performance, then you can unmute for an applause. I hope I'm clear with my points. And now I would welcome and request my co-host, Ms. Achal Arora, to take the event further. Hello, Achal. Hi, Chandni. Hello, everybody. So I'm Anshul. Today I'll be hosting the event and taking things with the participants. So I would firstly like to congratulate and wish everybody for being a part of Mission Holistic Health. We would like you to join hands with us so that we can help each other be holistically healthy and fit by mind, body and soul. And yes, happy 74th Independence. So let's just begin with this session today, the open mic session conducted by Mission Holistic Health. So let's start with a quote or a shayari by late Dr. Rahat Indori ji, who said, "Ae zameen, ek roz tere khaak mein kho jayenge, so jayenge, markar bhi rishta nahi tootega Hindustan se, iman se." So Tashi Gautam is going to present us a dance. Pairon ka kaam hai chalna, kintu pairon ka shaunk hai nachna. Isi shaunk ko lekar Tashi Gautam ab hamare saath apna shaunk prastut karenge. Oh, aisa desh hai mera,
Thank you. Very good. What a nice performance. So now we have our next contestant from the poem category, Miss Aval Sidhu. We would like Aval to join with us and narrate the poem. Good morning, ma'am. Three little kittens, they lost their mittens. They began to cry. Oh, mother dear, we sadly fear we have lost our mittens. What? Lost your mittens, you naughty kittens. You shall have no pie. Meow, meow, meow. You shall have no pie. Three little kittens, they found their mittens. They began to smile. Me, oh mother dear, see here, we have found our mittens. Put on your mittens, you silly kittens, now you shall have some pie. What? We shall have some pie? Meow, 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 meow. Thank you. Very nice, Aval. How old are you? 5. Wow, I love your confidence. Yeah. Very good. Very nice performance, Aval. Now, next participant is Prathamveer Singh Sidhu. He is from Chandigarh and he is also going to narrate a poem for us. Going to the mountains in a car, eating a big chocolate bar, staring at the mountain and the river's beauty with mama, papa and a sister who is cutie. Climbing the mountain so high, climbing so much I want to eat a pie. Looking at the car shadow, lying on the ground between a meadow, climbing so much I scored a rank, I came back home with a thank. Thank you. Very good, Pratham. Did you wrote this poem yourself? Yes. Wonderful. Which class do you read? In 6th class. Very good, very good. So our next participant is Aman. He is also going to narrate a poem from us. Good morning to all my friends. My name is Aman. I'm from class 4A. Shivali Public School, Sector 41B, Chandigarh. Today is Independence Day. We got independence from Britishers on 15th of August, year 1947. So, on this great occasion, I'm going to recite a poem. The name of the poem is My Nation. With Himalayas in the north, Indian Ocean in the south, Arabian Sea in the west, Bay of Bengal in east. I love my nation. We developed the culture and beautiful sculpture. The people have no rest to do their work best. I love my nation. They give us rice and ration. They dress in latest fashion. They do many inventions which are about fictions. I love my nation. With the numbers of his stations that are God's creation, it saves us from tension and gives us protection. Thank you. Jai Hind. Jai Hind. What a geographical poem by Aman. Very nice, Aman. We love your confidence. Thank you, ma'am. Stay tuned for other poem sessions coming up. So the next participant is Tarundeep. He's from New Delhi. He is also going to narrate a poem for us. Hello everyone. This is Tarundeep. आज मैं आप सबके सामने अपनी कविता प्रस्तुत करने जा रही हूँ. इसका नाम है सपने.
सपने ढूंढ लेंगे मंजिल एक दिन भटकते भटकते ही सही। सपने ढूंढ लेंगे मंजिल एक दिन भटकते भटकते ही सही। गुमराह तो वो है जो घर से निकले ही नहीं। गुमराह तो वो है जो घर से निकले ही नहीं। खुशियां भी देंगी दस्तक एक दिन दरवाजे पर रोते रोते ही सही। खुशियां भी देंगी दस्तक एक दिन दरवाजे पर रोते रोते ही सही। कमजोर है वो जिन्होंने हंसने का सोचा ही नहीं। कमजोर है वो जिन्होंने हंसने का सोचा ही नहीं। पूरे होंगे हर वो खाक जो देखी थे तूफानी रातों में। पूरे होंगे हर वो खाक जो देखी थे तूफानी रातों में। ना समझ है वो जो डर से पूरी रात सोते ही नहीं। ना समझ है वो जो डर से पूरी रात सोते ही नहीं। रक्त की कलम से लिखी जाएगी कहानी इस सफर की टूटते टूटते ही से। रक्त की कलम से लिखी जाएगी कहानी इस सफर की टूटते टूटते ही से। अधूरा तो वो है जिसने हौसलों का घूंट फूका ही नहीं। अधूरा तो वो है जिसने हौसलों का घूंट फूका ही नहीं। मौत भी करेगी फक्र तेरी इस जीने की आदत पर। मौत भी करेगी फक्र तेरी इस जीने की आदत पर। मुर्दा तो वो है जिसने जीने की हसरत ही नहीं। मुर्दा तो वो है जिसने जीने की हसरत ही नहीं। किसी ने बहुत खूब कहा है कि मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके ख्वाबों में जान होती है। मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके ख्वाबों में जान होती है। पंख पे कुछ नहीं होता हौसलों में ही उड़ान होती है। पंख से कुछ नहीं होता हौसलों में ही उड़ान होती है। तो मैं आप सभी से यही कहना चाहूंगी कि सपने देखना मत छोड़िए क्योंकि सपने जब पूरे होते हैं तो उसका मजा ही कुछ और है। थैंक यू। तो नेक्स्ट पार्टिसिपेंट इज श्रद्धा पाठक फ्रॉम गोरखपुर। शी विल आल्सो राइट नरेट अ पोएम फॉर अस। मैं हूँ श्रद्धा गोरखपुर से और मेरा पोएट्री नहीं है, एक्चुअली इट्स अ टाइप ऑफ स्टोरी। लॉकडाउन में हम सब अपने कॉलेज लाइफ को बहुत ज्यादा मिस करते हैं तो ये कॉलेज लाइफ से रिलेटेड है। और क्योंकि मुझे चाय ज्यादा पसंद नहीं थी, मेरे भैया ने मुझे चाय की लत लगवाई थी, तो दिन भर की जद्दोजहद के बाद हम चाय की टपरी पे मिला करते थे और अदरक ज्यादा एक पैकेट ओरियो का उठाकर हम उस चाय की दुकान पर बैठ जाया करते थे और चाय के इंतजार में उबाल आती थी तब तक हम कभी देश की पॉलिटिक्स एक दूसरे का मजाक बनाया करते थे। कभी उसकी भी कोई ना कोई बात तो निकल ही आती थी। हंसती थी जब दुकान वाले अंकल सिगरेट का पैकेट पकड़ाते हुए कहते थे ये सेहत के लिए हानिकारक होता है, उससे ज्यादा पैसे मांगते थे। फिर उसके बाद में धीरू भैया उस दुकान पे काम करते हमारे फेवरेट हैं क्योंकि उनके वजह से हम दुकान पे बकाया कर पाते हैं और जब भी हमारी तबीयत खराब होती है धीरू भैया रूम पे आके चाय पीते हैं और दिन भर के ब्रेकअप पैचअप की कहानी भी सुना जाया करते थे। वैसे तो आम दिनों में मोबाइल जो है वो जेब में हुआ करता था पर जब क्रिकेट का मैच आता था तो मोबाइल मेज पर आके मोबाइल पर और चाय एक कप से तीन कप हो जाया करती थी। वो अलग बात है कि गोलू की मेहनत बढ़ जाया करती थी। लगभग हर किसी से मिलना हो जाता था, हर किसी के प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशंस निकल आते थे। किसी का ब्रेकअप हो गया हो तो उसका पैचअप करवा दिया करते थे। किसी की कुछ पैसे खो गए हो तो वो पैसे अगर मिल जाए तो उसकी चाय पी लिया करते थे। ऐसे ही बहुत सारी बातें हो जाया करती थी उस चाय की टपरी पे। कॉलेज लाइफ में चाय की टपरी पे बहुत सारी कहानियां बनाई है। दिन भर की भाग दौड़ शोर शराबे से अलग हटकर मैं और मेरे चाय के प्रेमी उस टपरी पे दो पल सुकून के बिताते थे। उम्मीद है जब तो फिर से हम उस चाय की टपरी पे बैठकर दो पल सुकून के गुजारेंगे। थैंक यू। बहुत खूब श्रद्धा, आपकी तरह मैं भी चाय की प्रेमी हूँ और मैं भी मिस कर रही हूँ ये सब चीजें। बहुत ही खूब। तो अगली पार्टिसिपेंट है हमारी शिवांगी। ये लास्ट पार्टिसिपेंट है हमारी पोएम कैटेगरी की। तो शिवांगी लेट्स गेट स्टार्टेड। Yes. Good morning, everybody. Myself Shivangi, and I am put up in Delhi. So my category for today's Alfaz Ko Awaz is poetry. And before starting, let me give you a brief about what I'm going to speak.
the thing is humanity. This is the only thing which we all forgot today in today's generation, because we all are just so busy that we don't think about this small value. That is very, very important. So without wasting any time, let's start. So my topic is उसे इंसान कहते हैं. किसी के काम जो आए उसे इंसान कहते हैं. पराया दर्द जो अपनाए उसे इंसान कहते हैं. कभी धनवान है कितना, कभी इंसान निर्धन है. कभी सुख है कभी दुख है, इसी का नाम जीवन है. जो मुश्किल में ना घबराए उसे ही इंसान कहते हैं. किसी के काम जो आए उसे इंसान कहते हैं. यह दुनिया एक उलझन है, कहीं धोखा कहीं ठोकर. कोई हंस हंस के जीता है, कोई जीता है रो रो कर. जो गिरकर फिर संभल जाए उसी को ही इंसान कहते हैं. किसी के काम जो आए उसे इंसान कहते हैं. अगर हमारी कोई गलती है, अगर गलती रुलाती है तो राहें भी दिखाती हैं. मनुज गलती का पुतला है जो अक्सर हो ही जाती है. जो कर ले ठीक गलती को उसी को ही इंसान कहते हैं. किसी के काम जो आए उसे ही इंसान कहते हैं. यो भरने को तो दुनिया में पशु भी पेट भरते हैं. जिन्हें इंसान का दिल है वे नर पर मार्त करते हैं. पथिक जो बांट कर खाए उसी को ही इंसान कहते हैं. किसी के काम जो आए उसी को ही इंसान कहते हैं. थैंक यू एवरीबॉडी. वेरी ब्यूटीफुली रिटन शिवांगी. बिल्कुल सही कहा आपने, जो किसी के काम आए उसी को इंसान कहते हैं. हमें अपनी मानवता को बिल्कुल नहीं भूलना चाहिए और हमेशा दूसरों के मदद आना चाहिए. थैंक यू सो मच. So, I would like to say great stories happen to those who tell them. So, thank you, Shivangi, for telling us and bringing back on the track of humanity. Let's start with the singing category then. So, those who all wish to sing always find a song. So, here comes our first contestant, Aastha, who is all geared up with her song. So, Aastha, we are all set. Let's कैफियत पूछो कभी तो, कैफियत पूछो तुम्हारे बिन दीवाने का क्या हाल है. दिल मेरा देखो ना मेरी हैसियत पूछो, तेरे बिन एक दिन जैसे 100 साल है. अंजाम है तै मेरा, होना तुम्हें है मेरा. जितनी भी हो दूरियां फिलहाल है, ये दूरियां फिलहाल है. खैरियत पूछो कभी तो, कैफियत पूछो तुम्हारे बिन दीवाने का क्या हाल है. तुम्हारी तस्वीर के सहारे मौसम कहीं गुजारे. मौसमीता समझो पर इश्क को हमारे नजरों के सामने. Well, it was a wonderful performance by Aastha. Yeah. Yeah, I agree with you. Yeah, it's such a beautiful voice and it was really, really good performance. So big round of applause. So now let's call Sumita Sharma. मैं आज एक छोटा सा मैसेज देना चाहती हूँ इस गाने के थ्रू. पता नहीं कंप्लीट कर पाऊंगी या नहीं, बट श्योर मैम, प्लीज गो अहेड. मैम वीडियो ऑफ कर सकती हूँ? बिल्कुल मैम, जैसे आपको कंफर्टेबल लगे. ठीक है, ओके ओके मैम.
मधुबन खुशबू देता है, सागर सावन देता है, जीना उसका जीना है, जोरों को जीवन देता है, मधुबन खुशबू देता है। सूरज ना बनी पाए तो बन के दीपक जलता चल, सूरज ना बनी पाए तो बन के दीपक जलता चल, फूल मिले या अंगारे सच की राहों पे चलता चल, सच की राहों पे चलता चल, प्यार दिलों को देता है, अश्कों को दामन देता है, जीना उसका जीना है, जोरों को जीवन देता है, मधुबन खुशबू देता है, सागर सावन देता है, जीना उसका जीना है, चलती है लहरा के पवन के साथ सभी की चलती रहे, चलती है लहरा के पवन के साथ सभी की चलती रहे, लोगों ने त्याग दिए जीवन के प्रीत दिलों में पलती रहे, प्रीत दिलों में पलती रहे, दिल वो दिल है जोरों को अपनी धड़कन देता है, जीना उसका जीना है, जोरों को जीवन देता है, मधुबन खुशबू देता है, सागर सावन देता है, मधुबन खुशबू देता है। थैंक यू मैम, थैंक यू। बहुत ही सुंदर गीत मैम आपकी तरफ से, बहुत बहुत शुक्रिया, आपका कॉन्फिडेंस बहुत पसंद आया और बहुत बड़ी इंस्पिरेशन है। थैंक यू सो मच मैम। थैंक यू, थैंक यू एवरीवन, थैंक यू, थैंक यू। सो यस, आई वुड लाइक टू से वन थिंग आफ्टर दैट, जैसे कि अब हम देखते हैं कि आज हमारे साथ जो पार्टिसिपेंट्स हैं अलग अलग एज कैटेगरी के हैं, अभी जैसे कि कुछ बच्चे थे उन्होंने इतना प्यारा परफॉर्म किया, उसके बाद अभी मैम है इन्होंने इतना अच्छा परफॉर्म किया, तो मैं कहना चाहूंगी टैलेंट की सच में कोई एज नहीं होती। बिल्कुल सही कहा चांदनी आपने, टैलेंट की सच में कोई उम्र नहीं होती। लेट्स कॉल द अदर पार्टिसिपेंट उत्सव फ्रॉम दिल्ली। हाय उत्सव, हाउ आर यू? आई एम फाइन, आई एम गोइंग टू परफॉर्म माय सेल्फ कंपोज्ड सॉन्ग, माय नेम इज उत्सव एंड आई पुट अप इन दिल्ली, आई होप यू लाइक इट। मेरे दिल में तू बसी है, तेरे बिना बस बेबसी है, कैसे तुझे मैं बताऊं, तुझमें रब मिला, तुझसे मेरा सब शुरू है, तुझसे ही अब सितम है, तेरे बिना अब जी ना पाऊं, सुना जग मेरा ये रास्ते अब मिल रहे, मुझे ये बता क्यों हो रहा हूँ मैं तुझ पर यूं फिदा, मेरी चाहते मेरी आदते तुझसे ही है मेरी राहते, मेरे साथ तू मेरे पास तू, मेरे इश्क का एहसास तू,
मेरी चाहते मेरी आदते तुझसे ही है मेरी रात मेरे साथ तू मेरे पास तू मेरे इश्क का एहसास तू हो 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 तेरे बिना मैं सो न पाऊं तेरे संग मैं खो सा जाऊं तेरी बाहों में रह न जाऊं सारी उम्र भर तेरी याद में आंसू बरसे तुझे पाने को दिल ये तरसे बाहों में आजा मेरी बन जा हम सफर एक तुझे दिल तुम सजाए मेरी जुल्फ पे झूले राए तेरी आंखों की नमी में डूबू मैं कहीं जीने की तू वजह है फिर कैसी ये सजा है अब तो मेरे पास आजा बस तेरी है कमी ये रास्ते अब मिल रहे मुझे ये बता क्यों हो रहा हूँ मैं तुझ पर यूं फिदा मेरी चाहते मेरी आदते तुझसे ही है मेरी रात मेरे साथ तू मेरे पास तू मेरे इश्क का एहसास तू मेरी चाहते मेरी आदते तुझसे ही है मेरी रात मेरे साथ तू मेरे पास तू मेरे इश्क का एहसास तू ही तो है जिसने मुझे चाहकर अपना बनाया तेरा नशा सर पे चढ़ा मुझको जीना सिखाया तेरे बिना जिंदगी बनी हार है तेरे बिना जिंदगी बनी हार है मेरी चाहते मेरी आदते तुझसे ही है मेरी रातें मेरे साथ तू मेरे पास तू मेरे इश्क का एहसास मेरी चाहते मेरी आदते तुझसे ही है मेरी रात मेरे साथ तू मेरे पास तू मेरे इश्क का एहसास तू Thank you. Wow, sir, what a great performance. Thank you so much for being with us. So, very good. So, next participant is Sagarika Mukherjee from West Bengal. Hi, Anshul. Hi. Am I properly audible? Yeah, you are audible. Go ahead. Bavira Dekh le चला एक सपना बावरा मन देखने चला एक सपना बावरे से धुन हो गो बावरा एक सांस हो बावरे से धड़कनों पे बाबरी से राग हो बाबरी से पैर चाहे बाबरा एक घूंटा चाहे हौले हौले बताए से बोलती थी रखना बाबरा मन देखने चला सपना थैंक यू अंचल थैंक यू सो मच फॉर कनेक्टिंग विद अस सागरिका वेरी नाइस सो मच थैंक यू सो वी हैव सुप्रनील दत्ता ही इज गोइंग टू परफॉर्म बीट बॉक्सिंग फॉर अस लेट्स सी हाउ ही नेल्स हिज परफॉर्मेंस Thank you.
Thank you. Very nice performance, Subramil. We are sure that you are so much in love with your own voice and making us so much entertaining, right? Thank you so much for joining with us today. And we wish you all the best for your future also. Very good. Very nice performance. Thank you so much. Thank you. So our next participant is Vikas Chand. तो जैसे कि हम लोगों ने कल ही इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट किया है सो एक वर्ष है 15 अगस्त के ऊपर सो दिन 15 अगस्त 1947 था वो बड़ा दिन जब मिली हमें आजादी जाने के तनों ने दी थी अपनी जान की कुर्बानी बहा था खून भाई जैसे दरिया में पानी बीत जाएगा दिन निकलेगी सारी रात जो लेनी शुरू करूंगा शहीदों के मैं नाम हम थे गुलाम रहते थे साथ मिलके हिंदू सिख मुसलमान मुसलमान साथ लड़के हमने अपना देश जीता कुर्बानियों का देखो क्या है निकला नतीजा क्या मिला है उनको देख के अपनी जान की कुर्बानी सुनो मेरी जुबानी हिंदुस्तान की कहानी हद हो गई हिंदुस्तान में हर चीज की पर देनी पड़ेगी इन पॉलिटिशियंस की दाद चोरी करके भी है हाथ इनके साफ है कैसे ही इंसाफ पेट भरे सबका भूखा है किसान की घूसखोरी के हम बने हैं गुलाम खा खा के घूस बने हैं मालोमाल नहीं इनको परवाह क्या है देश का हाल भ्रष्टाचार का फैलाया सारे देश में जाल तभी तंग रहे मेरे यार परिवार सारे रिश्तेदार और जब कभी आए मेरे दिल में ख्याल करूं खुद से सवाल तो करूं मैं परवाह करूं नजर अंदाज अपने देश का हाल वो जाऊं मैं भी भ्रष्ट बतोरू मैं भी माल पर याद आ जाए मुझे हर वो कुर्बानी सुनो मेरी जुबानी हिंदुस्तान की कहानी सुनो मेरी जुबानी हिंदुस्तान की कहानी वाओ विकास व्हाट अ ग्रेट परफॉर्मेंस बहुत अभी जैसे हम लोगों के साथ भी बहुत सारी लेडीज भी जुड़ी हुई हैं सो एक सब इंडियन लेडीज के लिए भी मैं कुछ एक वर्ड स्टॉप करना चाहूंगा श्योर गो अहेड क्योंकि बोलते सब लोग हैं कि लेडीज को सेफ प्रोटेक्शन दीजिए ये करिए सेफ प्रोवाइड कीजिए बट करता कोई नहीं है और जज्बात ना ये शब्दों में बयां हो रहे हैं रख मुंह पे हाथ सारे यहाँ चुप सो रहे हैं जाने कहाँ से हुआ मेरा देश ये महान जहाँ छोटी छोटी बच्चियों के भी रेप हो रहे हैं हवस पे ना ब्रेक के सनेक हो रहे हैं जाने कितने ही बेटियों के दुख रो रहे हैं इंसान ये हैवान का रूप ले चुका है शायद माँ बाप ही हवस के बीज बो रहे हैं वेरी नाइस यू आर एब्सोल्युटली करेक्ट इफ पीपल लाइक यू पुट इन स्मॉल एफर्ट्स तो डेफिनेटली वी गर्ल्स आर सेफ एंड फ्री टू रोम अराउंड बिल्कुल सही लिखा है आपने बहुत ही खूब लिखा है थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग विद अस टुडे एंड बीइंग अ पार्ट थैंक यू सो मच नाउ वी हैव परविंदर कौर फ्रॉम शाहबाद ऐसा क्यों बेवजह सा ये जहाँ है खुशी के पल कहाँ ढूंढूं बेनिशा सा तो भी यहाँ है जाने कितने लबों पे गिले हैं जिंदगी से कई फासले हैं सिर पे है सब कहने की आंखों में लकीरें टूटे जब इन हाथों से बेवजह जो भेजी थी दुआ वो जाके आसमां से टकरा गई के आ गई है लौट के सदा जो भेजी थी दुआ वो जाके आसमां से टकरा गई के आ गई है लौट के सदा ओ, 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 सांसों ने कहां रुख मोड़ लिया कोई राह समझ में न आई धड़कन ने कहां दिल छोड़ दिया कहां छोड़े जिस्मों के साए यही बार बार सोचती हूँ तन्हा मेरा मेरे साथ साथ चल रहा है
वो जाके आसमान से यूं टकरा गई के आ गई के सदा जो भेजी थी दुआ वो जाके आसमान से यूं टकरा गई के आ गई के सदा। थैंक यू सो मच मैम, थैंक यू सो मच, वेरी ब्यूटीफुली सॉन्ग, थैंक यू सो मच, बहुत ही खूब। तो आगे बढ़ते हैं हम, नेक्स्ट परफॉर्मेंस है सिंगिंग कैटेगरी में ज्योत्सना मैम की। हेलो ज्योत्सना मैम, हाउ आर यू? आई एम गुड टीचर, थैंक यू। हाउ यू गाइस आर डूइंग? गुड जॉब। आप लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, मैं ये कहना चाह रही थी। थैंक यू सो मच मैम। और अभी लॉकडाउन का थोड़ा सा समय गुजरा है और काफी लोग उसमें थोड़ा डिमोटिवेटेड रहे हैं, बहुत प्रॉब्लम्स आई हैं लोगों के जीवन में, तो उससे रिलेटेड एक छोटी सी प्रार्थना है मेरी जो मैं शेयर करना चाहती हूँ। अभी हमने जन्माष्टमी भी मनाई है तो भगवान कृष्ण के लिए छोटा सा भजन है तो लाइन का। श्योर मैम, प्लीज गो अहेड। मेरा आपकी कृपा से सब काम हो रहा है, मेरा आपकी कृपा से सब काम हो रहा है। करते हो तुम कन्हैया मेरा नाम हो रहा है, करते हो तुम कन्हैया मेरा नाम हो रहा है। मेरा आपकी कृपा से सब काम हो रहा है, मेरा आपकी कृपा से सब काम हो रहा है। पतवार के बिना ही मेरी नाव चल रही है, पतवार के बिना ही मेरी नाव चल रही है। हैरान है जमाना मंजिल भी मिल रही है, हैरान है जमाना मंजिल भी मिल रही है। करता नहीं मैं कुछ भी सब काम हो रहा है, करता नहीं मैं कुछ भी सब काम हो रहा है। करते हो तुम कन्हैया मेरा नाम हो रहा है, करते हो तुम कन्हैया मेरा नाम हो रहा है। मेरा आपकी कृपा से सब काम हो रहा है। तूफान आंधियों में था तुमने मुझको थामा, तूफान आंधियों में था तुमने मुझको थामा। तुम कृष्ण बन के आए जब मैं बना सुदामा, तुम कृष्ण बन के आए मैं जब बना सुदामा। तेरी कृपा ये मुझ पर सरेआम हो रहा है, तेरी कृपा ये मुझ पर सरेआम हो रहा है। करते हो तुम कन्हैया मेरा नाम हो रहा है, करते हो तुम कन्हैया मेरा नाम हो रहा है। मेरा आपकी कृपा से सब काम हो रहा है, मेरा आपकी कृपा से
सब काम हो रहा है। थैंक यू सो मच मैम, बिल्कुल सही कहा आपने, लॉकडाउन में भगवान ही हमारा एक सहारा बन चुके हैं और कृष्ण जी तो वैसे ही सबके फेवरेट हैं। थैंक यू सो मच। तो हम इस प्रोग्राम को आगे लेके चलते हैं। तो अब है सयान फ्रॉम हावड़ा। हाय सयान। हेलो मैम। हेलो मैम। हाय हाय गाइस, आई एम श्याम गोस्वामी। होप यू गाइस आर डूइंग वेल एंड हैप्पी इंडिपेंडेंस डे टू ऑल ऑफ यू। And today my category is singing and hope you are enjoying it. So let's start. Thank you.
Amazing, Sian, amazing, and amazing, you know, partnership with Subnail Datta also. Thank you so much. Bahut hi khoob choices of songs, ekdam superb. Bahut hi enjoy kiya humne aapka performance. Thank you so much for joining with us. So, thank you. Let's take forward. We have one last participant from singing category. Chamanpreet ma'am. Hello, ma'am. How are you? Yeah, hello. How are you all? We are fine, ma'am. Main ek original song gaungi. Sure, ma'am. Please go ahead. Maaye ni meri ye Shimle di rahe Chamba kitni ek door Chamba kitni ek door माए नी मेरी ये शिमले दिरा है चंबा कितनी एक दूर चंबा कितनी एक दूर शिमले नी वसना कसौली नी वसना शिमले निवसना कसौली निवसना चंबे जाना जरूर चंबे जाना जरूर माए नी मेरी ये शिमले दी राहे चंबा कितनी कदूर चंबा कितनी लाइया मोहब्बता दूर दराजे लाइया मोहब्बता दूर दराजे अखियां तो होया कसूर अखियां तो होया कसूर माए नी मेरी ये शिमले दी राहे चंबा कितनी कदूर चंबा कितनी कदूर मैं ता माही दे वतना नुजासा हाए मैं ता माही दे वतना नु जासा मेरी अखियां दा नूर ओ मेरे दिल दा सरूर माए नी मेरी ए शिमले दी राहे चंबा कितनी कदूर चंबा कितनी कदूर शिमले निवसना कसौली निवसना शिमले निवसना कसौली निवसना चंबे जाना जरूर चंबे जाना जरूर माए नी मेरी ये शिमले दी राहे चंबा कितनी कदूर चंबा कितनी कदूर थैंक यू
थैंक यू सो मच मैम, बहुत अच्छा लगा आपको सुनकर, और थैंक यू हमारे साथ पार्टिसिपेट करने के लिए मिशन होलिस्टिक हेल्थ को आगे लेके जाने के लिए. थैंक यू सो मच. तो आई वुड लाइक माय को-होस्ट चांदनी दी टू टेक फॉरवर्ड विद दिस सेशन, एंड दिस इज ऑल फ्रॉम माय एंड. थैंक यू एवरीवन फॉर बीइंग सो काइंड. सो चांदनी दी, प्लीज टेक फॉरवर्ड. Thank you, Anshul, and thank you to all the participants for the wonderful performances we have today. Those were really mesmerizing. But yes, we are left with one last performance, last but not the least. Mr. Deepak Thakur, who is the founder of Mission Holistic Health, so I will request Deepak sir to join us. दो पोएट्री सुनाऊंगा, एक नहीं सुनाऊंगा. सो पोएट्री जो भी मेरी है वो प्रेजेंट सिचुएशन से रिलेटेड है. प्रेजेंट सिचुएशंस मींस कि हर टाइम आपके सामने मुसीबत आती है, डिफिकल्टीज आती है, बस आपको उसको फाइट करने के लिए रेडी रहना होता है. तो एक पोएट्री है, मुसीबत जीवन की सच्चाई है जिसको हमें एक्सेप्ट करना चाहिए, क्योंकि अगर हम उसको एक्सेप्ट नहीं करते तो कहीं ना कहीं वो चीजें हमारे लिए प्रॉब्लम क्रिएट करती हैं. तो आज की जो पोएट्री है, जीवन मुसीबत जीवन की सच्चाई है. मुसीबत जीवन की सच्चाई है, मुसीबत जीवन की सच्चाई है, यह बात समझ किसी के ना आई है. मुसीबत जीवन की सच्चाई है, यह बात समझ किसी के ना आई है. हर इंसान जा रोना रोता है, अजी मेरे साथ ही अक्सर ऐसा क्यों होता है. हर इंसान जा रोना रोता है, अजी मेरे साथ ही अक्सर ऐसा क्यों होता है. अभी समझ जा रहे तू प्यारे, बस यही तेरी कमाई है. मुसीबत जीवन की सच्चाई है, मुसीबत जीवन की सच्चाई है. डिफिकल्टीज बार बार आती है, सबके सामने आती है, अक्सर ये सामने सबके पहेली बनकर आ जाती है. क्या आती है? मुसीबत. अक्सर ये सामने सबके पहेली बनकर आ जाती है, मंजिल को छुपा जाती है, हौसलों को झुका जाती है. अक्सर ये सामने सबके पहेली बनकर आ जाती है, मंजिल को छुपा जाती है, हौसलों को झुका जाती है. पर सोच समझ के लेना निर्णय, डिसीजन सबसे इंपॉर्टेंट होता है इस बार टाइम में, कि सोच समझ के लेना निर्णय किसमें तेरी भलाई है, बस यही तेरी कमाई है. मुसीबत जीवन की सच्चाई है. सबके सामने, सबके लाइफ में, चाहे वो हमारे फ्रीडम फाइटर्स हुए, चाहे वो जितने भी फेमस पर्सनैलिटी है, सबकी लाइफ में कुछ ना कुछ डिफिकल्ट आ सकती है. सो जब हम इतिहास को पढ़ते हैं तो कौन सी चीजें हमारे सामने आती है उसके बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं. जब पढ़ता हूँ इतिहास को सब में एक समानता पाई मैंने. कोई जाना पाया स्कूल था और किसी को भाषा समझना आई है. जब पढ़ता हूँ इतिहास को सब में एक समानता पाई मैंने. कोई जाना पाया स्कूल था और किसी को भाषा समझना आई है. पर एक समानता पाई मैंने, दौड़ लगन से उसने लगाई है. दौड़ लगन से उसने लगाई है. मुसीबत उस समय भी आई थी और इस समय भी आई है. जब आई है अपने साथ अनेकों अवसर लाई है. जब आई है अपने साथ अनेकों अवसर लाई है. बस यही तेरी कमाई है. मुसीबत जीवन की सच्चाई है, मुसीबत जीवन की सच्चाई है. तो जब भी कोई मुसीबत आती है तो आपके सामने अपॉर्चुनिटीज होती हैं, उसको रास्ते निकालने आपको हैं. अगर एक रास्ता बंद होता है तो हजारों रास्ते खुल जाते हैं. तो मैंने इस पोएट्री के माध्यम से आपको यही बताने की कोशिश की कि कैसे हम रास्तों को खोल सकते हैं और कैसे आगे बढ़ सकते हैं. तो चलो एक पोएट्री और शेयर करता हूं मैं आपके साथ. चल कोई ना, सब अच्छा होगा. कई बार क्या होता है कि हम आ जाते हैं, डर जाते हैं कि यार जिंदगी तबाह हो गई, कुछ क्या करूं मैं जिंदगी से आगे, मैं बहुत दुखी हो गया हूं, मैं कुछ कर नहीं सकता. तो दैट टाइम पर एक माइंड में एक थॉट बनाइए. वो थॉट क्या है? चल कोई ना, सब अच्छा होगा. चल कोई ना, सब अच्छा होगा. तू कायम रहे अपने इरादों पर, तू कायम रहे अपने इरादों पर. मिल जाएगा तुझको सब अगर तू सच में दिल से सच्चा होगा. चल कोई ना, सब अच्छा होगा. रात अंधेरी है तो क्या, रात बहुत अंधेरी हो सकती है अमावस की रात की जैसे. तो उसी तरह दुख भी बहुत बड़े बड़े हो सकते हैं. तो उसे दुख को रिलेट किया है रात से.
सो रात अंधेरी है तो क्या चली भी जाएगी सुबह होते होते, रात अंधेरी है तो क्या चली भी जाएगी सुबह होते होते, पर सपनों की बातों पर, सपनों की बातों पर अच्छे बच्चे नहीं है रोते, सपनों की बातों पर अच्छे बच्चे नहीं है रोते। मत तोड़ना अपना हौसला तू, मत तोड़ना अपना हौसला तू, पहले खुद में ही खुद को टोलना तू, मत तोड़ना अपना हौसला तू, पहले खुद में ही खुद को टोलना तू, तेरी देखना तेरी मेहनत का मोल कभी ना कच्चा होगा, देखना तेरी मेहनत का मोल कभी ना कच्चा होगा, चल कोई ना सब अच्छा होगा, चल कोई ना सब अच्छा होगा। तो ये मेरा एक छोटा सा मैसेज था जो मैंने आपको इस पोएट्री के माध्यम से बताने की कोशिश की। सो थैंक यू, थैंक्स अ लॉट एवरीवन आज के इस इवेंट में हमारे साथ जुड़ने के लिए, बहुत अच्छा लगा। आपने अपना सबसे इम्पोर्टेंट टाइम, क्योंकि टाइम आज के डे में सबसे इम्पोर्टेंट है, हर पर्सन के पास टाइम की कमी है, तो आपने अपना इतना वैल्यूएबल टाइम हमारे साथ शेयर किया, उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सो आज के सेशन के लिए मेरी तरफ से आप सबको हार्दिक शुभकामनाएं इतने सक्सेसफुल सेशन के लिए, और थैंक यू मेरी इतनी वाहियात पोएट्री को सुनने के लिए। सो थैंक्स अ लॉट, हैव अ ग्रेट डे। सो प्लीज गॉड चांदनी, थैंक्स अ लॉट, हैव अ ग्रेट डे, थैंक यू। यस, थैंक यू दीपक जी फॉर वंडरफुल पोएट्री, बहुत ही ब्यूटीफुल पोएट्री थी, बहुत ही प्यारे शब्द थे उनके, जो कि लाइफ का एक लेसन हमें समझाते हैं। थैंक यू सो मच, एंड यस थैंक यू एवरीवन टू बी हियर विद अस टुडे एंड फॉर द लवली परफॉर्मेंसेस, दोज आर रियली रियली अमेजिंग। So, first of all, I request everyone to unmute their mic and do a big round of applause for everyone. Thank you. You can unmute your mic. So, once again, thank you everyone for joining with us. Thank you, Deepak sir, and thank you, Achal, and the entire working committee of Mission Holistic Health for your tremendous efforts to make this event a great success, and we will keep conducting such sessions in the future. So till the time until we meet, as I always say, stay positive, stay happy, and stay healthy. Thank you so much. Namaste.